बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो सैलाब मुतासरीन लोगों के लिए है, क्योंकि वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने सैलाब मुतासरीन को इमदाद देने का ऐलान किया है कि जिन लोगों के घर सैलाब की वजह से तबाह हुए हैं कि हम इन लोगों को घर भी बना के देंगे और इमदाद भी देंगे। तो वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ये बहुत अच्छा काम कर रही हैं, जो सैलाब मुतासरीन को इमदाद देने जा रही हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को तमाम हकीकत बताने वाला हूं कि किन लोगों को मकान मिलेगा और किन लोगों को इमदाद मिलेगी। तो सारी डिटेल इस वीडियो में है। आप लोगों ने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि आप लोगों को पूरी बात की समझ आ सके। तो मेरे देखने वाले और चाहने वाले, अस्सलाम वालेकुम। मैं अजीज़ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल काशी कतर वेब पोर्टल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप लोग तो जानते हैं कि जिन इलाकों में, जिन शहरों में सैलाब आया हुआ है, तो वहाँ सैलाब आने की वजह से कुछ भी नहीं बचा। तो इस वक्त उन इलाकों के तमाम लोग परेशान हैं और वो लोग बहुत बड़ी मुसीबत में हैं। और मेरी अल्लाह पाक से ये दुआ है कि अल्लाह पाक उन तमाम लोगों की परेशानियां ख़त्म करे और उनकी मुसीबत दूर करे। तो दोस्तों, इस सैलाब की तबाही की वजह से वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने ये ऐलान किया है कि हम इन सैलाब मुतासरीन को इमदाद देंगे और जिन लोगों के सैलाब की वजह से घर तबाह हुए हैं तो हम इन लोगों को नए घर बना के देंगे। और वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने ये भी कहा है कि जिन लोगों के छोटे घर तबाह हुए हैं तो हम उन लोगों को 5 लाख रुपए देंगे और जिन लोगों के बड़े घर तबाह हुए हैं तो हम इन लोगों को 10 लाख रुपए देंगे। और वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने ये भी कहा है कि जिन लोगों का सैलाब की वजह से जितना भी नुकसान हुआ है तो हम इन लोगों को इंशाल्लाह ज़रूर इमदाद देंगे। तो अब इन लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।